रुक भाई, वीडियो देख करके जाना, क्योंकि बात कर्मा की होने वाली है। तो आज किसी के बुरे वक्त पे हंसेगा ना, तो ये याद रखना वो बुरा वक्त कल तेरे पास भी आएगा। तो एक चीज मैंने देखा कि पुरुलिया बस स्टैंड और कोर्ट के पास जितने भी दुकानें हैं सारी तोड़ी जा रही है। तो उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो काफी मजे ले रहे हैं, लोगों को दुख में देखकर, लोगों को रोता देखकर बहुत ही मजे में है, बहुत ही खुश हो रहे हैं। कुछ कंटेंट क्रिएटर तो ऐसे है जो सिर्फ व्यूज के खातिर लन फन मीम्स बना रहे, लन फन से रोस्ट कर रहे वीडियो में। तो भाई ये याद रखना कि वहाँ सिर्फ हिंदू और मुसलमान की दुकान ही नहीं है, सारे लोगों की दुकानें हैं। तो आज उसके दुख में तू मजे ले रहा है, वो कल दिन तेरा भी टाइम आएगा, कर्मा जब तेरे पास आएगा तब तू कहाँ मुंह दिखाएगा। तो ये याद रखना कि दुख में हमेशा साथ दो, मजे मत लो।